तो गाइज आज बहुत मज़ा आया, सच बोल रहे हैं, बहुत मज़ा आया। तो अब हम लोग जा रहे हैं, भाई साहब को छोड़ दिए, इसराफिल भाई को छोड़ दिए। अब हम लोग जा रहे हैं बिरयानी खाने। तो चलिए वहीं से सॉरी तो चलिए वहीं पर हम आप लोगों से मिलते हैं। और ये है राजा रेक्सिन, और ये है मिस्टर मंथन, और सैफ भाई, मिस्टर चंदू, और मैं मिस्टर मैं। यहाँ पर पानी मिलता है और भैया बोल रहे थे कि पानी भैया है। तो भाई हम लोग आ गए अल्बैक। ये देखा सैफ भाई, चंदू भाई, मासूम भाई, राजा भाई, अभी चल दिया ये सब। देखिए बहुत मज़ा आ रहा है। हम लोग चिकन लवर हैं। देखो ये बातें बनाइए, देखो।